According to Le Bozier, in 1783, that discuss about phlogiston and antiphlogiston term, that given phlogiston as CO2 and antiphlogiston as oxygen. Okay, that discuss Le Bozier, and you better know Le Bozier is known as father of chemistry. Okay, next, D. Saussure. D. Saussure, in 1804. Data com a scientist and told about raw material of photosynthesis as water. Water is essential component for photosynthesis that we discuss by D. Saussure. Okay, D. E. D. Saussure. D. Saussure that discuss and also discuss as like you call even that discuss gases that we pick as CO2 and left out of oxygen gases, that is also discussed, and that invention goes to D. Saussure. Okay, next, Pelsier and Cavendish. Pelsier and Cavendish in academic field 1818, that having more discoveries he discovered, and that is both are colleagues that discovered about chlorophyll. Chlorophyll, that is the photosynthetic pigment, and that how work photosynthetic about that discuss photosynthetic pigment and that name photosynthetic pigment. Okay, तो उन्होंने क्या किया क्लोरोफिल के बारे में सबसे पहले मतलब कि जाना और उसके बारे में क्या किया बेटर तरीके से उनका नाम दिया कि इन्होंने पेल्सियर और कैवेंट्यू ने. ओके, नेक्स्ट चलते हम आगे बढ़ते हैं, बॉन मेयर की बात करते हैं. बॉन मेयर इन 1845 बॉन मेयर वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज इन फोटोसिंथेसिस डैट वी रीड मोर. ओके, एज लाइक सोलर इनर्जी चेंज इंटू सोलर इनर्जी और रेडियंट एनर्जी डैट चेंज इंटू केमिकल एनर्जी थ्रू फोटो सिंथेटिक प्रोसेस. ओके, दैट विल बी डिस्कस बाई बॉन मेयर इन 1845. डैट हिस्टोरिकल इवेंट गोज टू वॉन मेयर. ओके, तो इन्होंने बॉन मेयर ने क्या बताया आपको कि जो सोलर इनर्जी है रेडिएंट एनर्जी है यानी कि जो सूर्य की जो सनलाइट है वो क्या हो जाती है आपको किस में इंटरचेंज हो जाती है केमिकल एनर्जी में आपको फूड बन जाती है तो डैट इज केमिकल एनर्जी में इंटरचेंज हो जाती है ऑर्गेनिक मेटेरियल में आपको इंटरचेंज हो जाती है. नेक्स्ट, जॉन बुलियन सॉक्स. डैट साइंटिस्ट फर्स्ट व्यूड अबाउट विजुअल पार्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस. विजुअल पार्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस डैट इज फर्स्ट विजुअल पार्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस डैट इज टर्म ऑफ विजुअल पार्ट एंड व्हाट इज विजुअल पार्ट डैट डिस्कस सिक्वेंस वाइज. बट जूलियन बॉन सॉक्स अ साइंटिस्ट डैट इज आल्सो known as father of plant physiology with Stephen Hales named as John Bullion Sachs at first that extract glucose and glucose combination or accompanied of glucose in green leaves that turn or that change into a starch, and that starch are first visible by John Bullion Sachs. So that is the interesting matter in photosynthesis in 1854, the good contribution in photosynthesis by John Bullion Sachs. After in 1888, Ingelmann a scientist that is too good scientist and that invention is two more buried in NCRT book and experimented on cladophora. Okay, cladophora, what is cladophora? Cladophora green alga. What is alga? Single algae is known as alga. Okay, and algae, that is the plural term. Cladophora, that is a term of algae.
that is term cladophora is used by Engelmann experiment and that discuss with the help of prism. Okay, with the help of prism, sunlight that be broken down into different wavelength or different different light as like a spectrum. Okay, then that we discuss action spectrum. Okay, but that experiment is casual sequence wise, so I discuss that plot on board. Cladophora plant generally that is a reticulated plant, okay, and that is well developed plant that is green alga, okay, that is mostly or generally that be found in marine water and fresh water. Okay, so in marine water and fresh water, then he used cladophora used generally in water that took water with plant. Okay, neither be plant in terrestrial form. Okay, that plant to be dead in form. Okay, they never do any experiment. Engelmann in 1888 action spectrum. What is action spectrum? Sunlight is changed through prism into a spectrum as light as like a Vibhor form, you better know. Then that is plant cladophora plant, you just as like you suppose cladophora plant, okay, that is more reticulated or thallus form. Okay, that is thallus form. Otherwise B, put a prism at first and sunlight or that be candle express, and that plant kept on water, must seen due to that is aquatic plant through sunlight they are having 7 color. Okay, as you suppose V for violet, I for indigo, B for blue, G for green, Y for yellow, O for orange and R for red. Okay, here as you know in photosynthesis and you will proper remember or you study later, more photosynthesis in color, first rate of photosynthesis R1, R2 and R3, most photosynthesis occur in blue light. Okay, after that we represent red light, but condition blue and red both are present or in between blue and red, that be combination having more that having photosynthetic process on there. Okay, but generally in R4 rate of photosynthesis as R4 in white light you know they are having all color that be present, so white light having more. Then in fourth having given as you in examine, then what having most
photosynthesis occur, the rate of photosynthesis R4 more R3 after R1 after R2. That sequence is rate of photosynthesis. But casually, according to the work on Engelmann experiment in 1888, cladophora algae that are green algae that is through sun, that is the sunlight, are propagated through prism, and prism are broken down into 7 wavelength of light, and put aerobic bacteria, due to that is independently or free living bacteria, so that is suspended of aerobic bacteria, okay, that is suspension of aerobic bacteria on when photosynthesis does occur, when microscopic view in blue color and red light, blue color, where blue color and red light, they are having more concentration of aerobic bacteria, okay. Aerobic bacteria, you will better know that is the phototrophic nutrition. They are having two types, photoautotrophic nutrition and chemoautotrophic nutrition, as well as green plant perform photosynthesis, as well as bacteria performs photosynthesis, as like green bacteria, green sulfur bacteria, purple sulfur bacteria, green sulfur bacteria, okay, that having so many bacteria for that is photosynthesis. आप यहाँ पर देखो कि ये रेड कलर है और ये आपका ब्लू कलर है. यहाँ पर जो कंसंट्रेशन होगा आपको एरोबिक बैक्टीरिया काफ़ी ज़्यादा होगा, एकदम काफ़ी वहाँ पर एकदम खचाखच भरा पड़ा रहेगा, जिसके कारण से हम लोग को पता रहेगा कि यहाँ पर एरोबिक बैक्टीरिया काफ़ी यहाँ पर है. क्यों? क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करेगा. फोटोसिंथेसिस जनरली क्यों करेगा? क्योंकि यहाँ पर लाइट उसको मिल रहा है कैजुअली, और जब लाइट मिल जाएगा तो सोचो कि यहाँ पर क्यों नहीं प्रेजेंट रहा वाई पर, येल्लो पर, क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन नहीं है, यहाँ पर फोटोसिंथेसिस का रेट नहीं होगा, स्टार्स नहीं बनेगा, उसको सबसे ज़्यादा यानी कि वेवलेंथ में यानी कि फोटोसिंथेटिक जो रेट है आपको लाइट का क्या है, ब्लू है, रेड है. तो इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू यानी कि इंजलमैन का जो एक्सपेरिमेंट था क्लैडोफोरा प्लांट पर, आपको जब किसी प्रिज्म के थ्रू आपको सनलाइट को आपको क्या किया गया, आपको गुजारा गया है ना, रिफ्रैक्टेड किया गया, तो रिफ्रैक्टेड किया गया तो ये बहुत सारे वेवलेंथ में डाटेज टूट गए, और बहुत सारे वेवलेंथ में टूट करके आपको अलग अलग कलर कोड को दिखाया, और इस कलर कोड में देखा गया कि बहुत सारे आपको क्या थे, सस्पेंडेड थे यानी कि ठहरे हुए थे आपको एरोबिक बैक्टीरिया, लेकिन नेचुरली देखा गया कि कौन से कलर पर काफ़ी ज़्यादा मोस्ट कंसनट्रेशन पर था, तो आपको रेड एंड ब्लू कलर पर काफ़ी कंसनट्रेशन ज़्यादा था. इससे पता चला डैट हैविंग रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, रेड और ब्लू कलर पर होता है, ओके. नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट ब्लैकमैन एक्सपेरिमेंट. ब्लैकमैन प्रे फॉर डार्क रिएक्शंस, ओके. डार्क रिएक्शन एज वेल एज लॉ ऑफ और यू नो लॉ और प्रिंसिपल और लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर डैट गिवन ब्लैकमैन इन 1905. 1905 में क्या हुआ कि ब्लैकमैन के थ्रू आपको डिस्कवरीज हुई. ब्लैकमैन के थ्रू डिस्कवरीज में के कारण लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर और डार्क रिएक्शन में तो आप लोग जानते होंगे कि क्या बनता है, कि सीधा डायरेक्ट डार्क रिएक्शंस में आपको ऑर्गेनिक मटेरियल बनते हैं यानी कि ग्लूकोज बनते हैं, ओके. और जो भी ATP और NADP था, जो भी लाइट रिएक्शंस में कंपोनेंट वो यूज्ड हो जाती है, ओके. तो डैट इज और इलेक्ट्रॉन्स का भी यूज होता है, तो ये सब जो प्रोसेस, सॉरी इलेक्ट्रॉन का यूज़ नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन का लाइट रिएक्शंस में ही होती है. तो डैट इज़ हम लोग जो यहाँ पर जो कम्बिनेशंस जो देखे, डैट इज़ लाइट रिएक्शंस जो पार्ट है यानी कि लाइट रिएक्शंस किस पे, सॉरी डार्क रिएक्शंस जो है किस पे डिपेंडेंट होता है, लाइट रिएक्शंस पे. और डार्क रिएक्शंस आगे जो फॉर्मिंग कंपोनेंट चेंज कर देता है यानी कि वो आपको लाइट रिएक्शन, दोनों के लिए एक दूसरे के को रिलेटेड होते हैं, जब हम लोग अच्छी तरीके से फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे तो जानेंगे. साथ ही साथ जो पहलू था 1905 में,
तो उसमें बताया गया कि लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर्स के प्रिंसिपल के बारे में बताया गया। इसके अनुसार कोई भी फिजियोलॉजिकल जब प्रोसेस होती है तो रेट ऑफ फिजियोलॉजिकल प्रोसेस में मतलब कि लिमिटिंग फैक्टर्स में अगर मान लो कि कोई भी फोटोसिंथेटिक कंपोनेंट है वो काफ़ी डिफिशियंट है, तब ये प्रोसेस आपको लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर के नाम से जानी जाती है। ओके, तो डैट इज़ इंजेलमैन ने बताया था, ये आपको रॉ मटेरियल के अकॉर्डिंग बताया था, तो डैट इज़ ब्लैक मैन। नेक्स्ट है वारबर्ग इफेक्ट, सॉरी वारबर्ग साइंटिस्ट, एंड अकॉर्डिंग टू दैट साइंटिस्ट हाइपोथेसिस विल यूज इन मोर इन फोटो सिंथेसिस टॉपिक एज वारबर्ग इफेक्ट। अकॉर्डिंग टू वारबर्ग इफेक्ट डैट हैविंग वेन ऑक्सीजन इज मोर डिफिशियंट और सॉरी वेन ऑक्सीजन इज मोर सफिशियंट ऑन दोज कंडीशन देन फोटो रिस्पायरेशन डज टेक प्लेस। ओके, डैट इज कॉल्ड वारबर्ग इफेक्ट। ओके, डैट वारबर्ग कंट्रीब्यूट इन फोटोसिंथेटिक हिस्ट्री इन 1920 आफ्टर 15 ईयर्स। नेक्स्ट कम्स ऑन पॉइंट बॉर्निल इन 1931 बॉर्निल कंडीशंस डैट ही फोटोट्रॉफिक फोटोसिंथेसिस। ये इन्होंने क्या कहा था कि ग्रीन और जो ब्लू जो है आपको बैक्टीरिया जो किस तरीके से आपको फोटोसिंथेसिस पर्पल सल्फर बैक्टीरिया किस तरीके से फोटोसिंथेसिस करते हैं और स्कीम रिप्रेजेंटेशंस को बताया था ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया पर। ओके, तो किस तरीके से जैसे हम लोग जनरली जो जानते हैं डैट इज क्या कि 6CO2 और 12H2O फोटोसिंथेटिक इक्वेशन विद द हेल्प ऑफ इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड क्लोरोफिल फॉर्मेशंस ऑफ ऑर्गेनिक प्रोडक्ट एज ग्लूकोज एंड सिक्स एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन एंड वाटर डैट इज विल नो एंड वाटर डैट इज फॉर्म इन वाटर वेपर डैट बी। इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं दे सकते हैं लेकिन आपको बुक में रहती नहीं है ये, तो ये जनरल आपका क्या है इसके बारे में, लेकिन वार्निल ने नहीं बताया था, मैं बताना चाहता हूँ क्योंकि इसके अकॉर्डिंग जा रहे हैं तो वार्निल का जो एक्सपेरिमेंट है हम लोग को समझना पड़ेगा। उन्होंने सल्फर को लिया था है ना, किसके जगह पर जो ऑक्सीजन है उसके जगह पर क्या लिया था, ऑक्सीजन के जगह पर सल्फर को लिया था और जनरली सनलाइट को लिया गया था क्लोरोफिल को नहीं, तो डैट इज यानी कि CO2 प्लस दो मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन H2S यानी कि हाइड्रोजन सल्फ्यूरिक होगा है ना, H2S जो भी है ना, तो देख लेना सनलाइट जब पुट करते हैं तो यहाँ पर क्या बनता है डैट इज आपको CS2O यानी कि कार्बोहाइड्रेट बन जाता है और साथ ही साथ जो यहाँ पर जो सल्फ़र है वो सल्फ़र रिलीज हो जाएगा और आपका क्या बन जाता है डैट इज़ आपको क्या एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन किसके थ्रू बनता है ये हम लोग जानते हैं कि इसके थ्रू जब यहाँ पर वाटर का रहता है तो ऑक्सीजन बनता है, लेकिन यहाँ पर तो ऑक्सीजन है नहीं तो ज़रूरी है कि ऑक्सीजन बनेगा नहीं, तो यहाँ पर देखो क्या बनेगा डैट इज़ वाटर बनेगा। ओके, तो डैट इज वाटर बनेगा, ये हमेशा ध्यान देनी है। ओके, तो वार्निल का ये एक्सपेरिमेंट था किस पे, ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया पे, तो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया पे ये आपको जो एक्सपेरिमेंट था ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया पे जनरली तुम देखो तो इसमें इस एक्सपेरिमेंट से एक बात पता चला कि यानी कि यहाँ पर जो है ऑक्सीजन नहीं लिया गया है, ऑक्सीजन जब लिया नहीं गया यानी कि H2O लिया नहीं गया है ना, अगर H2O लिया जाता तो इधर क्या हो जाता ऑक्सीजन बन जाता है ना, यानी कि इस कंडीशंस में अकॉर्डिंग टू डैट बैक्टीरियल डैट इज ग्रीन सल्फर बैक्टीरियल फोटोसिंथेटिक इक्वेशंस डैट हैविंग नेवर फॉर्मेशंस ऑफ ऑक्सीजन एंड डैट वेल प्रूफ फोटोलाइसिस ऑफ वाटर एंड फॉर्मेशन।